अस्सलाम वालेकुम सब बहन भाइयों को मेरा सलाम। और आज मैं बनाने लगी हूँ चिकन बिरयानी। सब्सक्राइब भी कराया करो तो शेयर भी कराया करो, मेहरबानी। आपकी तावन की ज़रूरत है मुझे। पानी उबाला आएगा तो मैं इहदे विच चावल पावांगी। चावल मैंने भें के रखे हुए भिगोए हुए। हाफ के जी मेरे का गोश्त है, हाफ के जी चावल है। तो अब मैं इंशाल्लाह आपको बना के दिखा। इनमें बिस्मिल्लाह गोश्त फ्राई करने लगी। बिस्मिल्लाह। हाफ के जी चावल, हाफ के जी गोश्त। बिस्मिल्लाह। अब मैं इसमें प्याज और थूम बिस्मिल्लाह। ना हरी मिर्च,
अब मैं इसमें टमाटर डालने लगी हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं इसमें ना नमक डाल दूँगी। अब मैं इसमें सुरख मिर्च डालने लगी हूँ। और इसमें खुश्क धनिया और चाइनी नमक। अब मैं इसमें गरम मसाला, बिस्मिल्लाह, अब मैं इसमें चावल डालने लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको ना दम देने लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं दम खोलने लगी। माशाल्लाह माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।